हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका सभी लोगों का नई वीडियो। दोस्तों हमारे पास एक ब्लूटूथ है, देखिए आप। इसका जैक टूट गया दोस्तों। इसका जैक खराब, आज हम जैक लगाएंगे, आप दिखाएंगे दोस्तों। जैक सही से लगा के दिखाएंगे आपको। जैक इसके बार बार टूट ही जाते हैं अक्सर। ब्लूटूथ जितनी मार्केट में ब्लूटूथ आए हैं दोस्तों, इसके जैक ही बड़े कमज़ोर, इसके जो प्लेट है बहुत ही कमज़ोर, तो जैक टूटना बिल्कुल लाजमी है कि जैक टूट ही जाएगा। तो सही तरीके से जैक लगाया दोस्तों तो थोड़ा चले जाएगा, फिर भी टूट जाएगा पर चलेगा, कुछ तो चलेगा ज़रूर। सच्चाई यही है दोस्तों, इसे मुंह मोड़ा नहीं जा सकता। इसका प्लेट जो है, इसका प्लेट जो लेयर जो है बहुत ही कमज़ोर है, तो उखड़ ही जाता है। जरा सा झटका लगता है जैक उखड़ ही जाता है दोस्तों। पहले इसको खोल लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं और जैक लगा के दिखाएंगे दोस्तों। ये 4 पेच है, इसको खोल ले पहले दोस्तों। जितने भी मार्केट ब्लूटूथ है किसी भी कंपनी का क्यों ना हो, इसके जैक की जो प्लेट है, जो बहुत ही लेयर जिसको इस पर लगाया जाता है, वो लेयर बहुत ही हल्की है, बहुत ही नाजुक है। मैंने बहुत सारे कंपनी के जैक लगाए बनाए, सब में ही हाल है, जैक रुकते नहीं। तो थोड़ा लगा के दिखाएंगे आप लोगों को कैसे जैक आप लगा सकते हैं, रिपेयर कैसे कर सकते हैं। अगर आपका ब्लूटूथ ख़राब होगा तो आप घर पे भी रिपेयर कर सकते हैं। आयरन ला के सोल्डर वाला आप खुद घर पे भी लगा सकते हो दोस्तों। बहुत बड़ा वो काम नहीं है, बिल्कुल बंदा लगा सकता है देख के। तो इसके तारों को हम लगा ले, पहले कनेक्शन को हटाएँ यहाँ से। बैटरी स्पीकर के कनेक्शन दोस्तों देख सकते हो, हटा दिया हमने। इस पर लॉक फंसे, इसको लॉक को पहले बाहर कर लेंगे। बोर्ड को देख सकते हो कितना छोटा सा बोर्ड है, बहुत ही हल्का है। ऐसे सभी कंपनियों के भी ब्लूटूथ में भी सब हल्के ही बोर्ड देते हैं, बस काम चलाओ हो जाता है, पैसा बना लेती कंपनियां, बस चीज़ें सही नहीं देती। ब्लूटूथ के जितने स्पीकर आए मार्केट में सब ऐसे हालत है इसके लिए। तो बोर्ड बाहर निकाल दो दोस्तों, उसके बाद हम रिपेयर करते हैं। इस पर जैक को लगाते हैं। जैक बिल्कुल टूट के देख सकते हैं आप, उखड़ गया। प्रिंट समेत इसके प्रिंट ही बहुत हल्के होते हैं, उखड़ जाएगा, बिल्कुल डैमेज हो ही जाएगा। मैंने आपको पहले बता दिया कि इसके बोर्ड बहुत ही हल्के होते हैं, जरा से झटका लगे तो उखड़ जाएगा, बिल्कुल जड़ समेत उखड़ जाता है। अक्सर जड़ समेत ही उखड़ जाता है दोस्तों। अब देखिए बिल्कुल प्रिंट है, इसके उखड़ गए हैं। इसको लगाना बड़ा मुश्किल है, लगाएंगे। बनाना तो ये लिया है तो रिपेयर करके देंगे ही। तो देख सकते हैं आप लोग, बिल्कुल प्रिंट इधर से नहीं है बिल्कुल। थोड़ा जूम करने पर लाइट इफेक्ट हो रहा है दोस्तों कैमरे का, तो इसलिए इग्नोर करें आप। देख सकते हैं इधर साइड से जो सप्लाई मेन है उसके प्रिंट ही उखड़ गए हैं। ग्राउंड का तो है पर मेन का बिल्कुल उखड़ गया है। तो आइए हम लोग को लगा के इसको आज रिपेयर करते हैं जैक को। पहले थोड़ा इसको सोल्ड करें ताकि इसका पकड़ने की स्थिति थोड़ा और बेहतर बने। देखिए हम पेस्ट कर लिए इसको, थोड़ा बोर्ड थोड़ा शाइनिंग से हो गया है पेस्ट लगा के। थोड़ा और लगा लें तो ब्लूटूथ स्पीकर जैक की वजह से सक्सेस नहीं हुए, बाकी तो ठीक चल जाता। पर जैक जो है कंपनी अगर मजबूत लगाए, लॉक सही करके दे तो ज़्यादा बेहतर हो, पर कंपनी इस चीज़ को ध्यान नहीं देती, जो कि बहुत ज़्यादा शिकायतें जैक की होती है ब्लूटूथ में। दोस्तों दुकान में बहुत सारे जैक जो आते हैं, अगर ब्लूटूथ तो जैक की ही समस्या लेके आते हैं, बहुत ही कम जो है और कोई समस्या लेके आए, पर जैक का ही ज़्यादा समस्या लेके आते हैं अधिकतर। देखेंगे तो ब्लूटूथ कोई जैक ही ख़राब हो गया होगा, किसी का प्रिंट बिल्कुल ख़त्म ही हो गया तो जंपर करना पड़ता है, किसी थोड़ा बहुत बचा पर जैक ही उखड़ जाता है। प्रिंट जरूर खड़े होंगे, लेयर लेके उखड़ ही गया होगा जरूर, 90% ऐसा देखा गया। तो इसको पेस्ट लगा के सही से बनाए लगाने, जैक लगाने की स्थिति सही करे। थोड़ा नाजुक स्थिति इसकी भी है, बोर्ड की छोटा सा बोर्ड है दोस्तों, गलती से झटके से लगे तो उखड़ जाएगा। फिर भी रिपेयर करके देंगे। आप लोग देख सकते हैं, अगर घर पे आपका ब्लूटूथ खराब है, घर पे भी रिपेयर कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से, इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं दोस्तों। तो आइए हम जैक लगाते हैं, आपको दिखाते हैं बस। देखिए जैक पर के लिए यहाँ पर सोल्डिंग कर लेंगे बढ़िया से, चारों तरफ बिठा लेंगे आयरन से। T2 साइज के जैक आते हैं दोस्तों इसमें।
कर लेते हैं सोल्ड। हल्का से रख के फिर ना दबा कर ना कर लेंगे सही से। कस्टमर कहता है जैक उखड़ जाता है, हमें समझा भाई इसके जैक ऐसे ही होते, उखड़ ही जाते हैं, आपने चीज़ ही गलत ले लिया है, ऐसे इसके जैक कामयाब नहीं होते। कस्टमर को ने बोला कि भाई इसमें कुछ और अलग से जुगाड़ कर दो, तो कस्टमर मना कर दिया, बोला भाई जैक ही लगा दो। तो मैंने कहा चलो जी देखो टूट जाएगा, ज़्यादा चलेगा नहीं ये, फिर भी हम कोशिश करते हैं इसको कि ज़्यादा कुछ दिन चल जाए। थोड़ा वेस्ट वगैरह सोल्डरिंग से सही कर देंगे दोस्तों, थोड़ा मजबूती से कोशिश करने लगे। तो आपका भी अगर ब्लूटूथ जैक ख़राब हो रहा है तो इसको घर पे आप रिपेयर कर सकते हैं आराम से, एकदम आसानी से। तो देखिए दोस्तों हमारा ये फ्रेम टूट गया, तो उसको थोड़ा जंपर की सहायता लेंगे हम, जंपर की सहायता से इसको थोड़ा सप्लाई देंगे, क्योंकि वहाँ का मेन जो सप्लाई है वो बिल्कुल डैमेज हो गई, उखड़ गया जड़ से, तो थोड़ा जंपर से सहायता लेंगे दोस्तों। अच्छा बड़े आयरन से काम चला रहे, छोटा आयरन तो ख़राब हो गया, तो थोड़ी दिक्कत हो रही। अब कस्टमर तत्काल आ गया कि वैसे लगाओ, उनका ठीक है जी लाओ, लगा ही देता हूँ। दोस्तों आवाज़ में थोड़ी प्रॉब्लम आई, अरे आप अगल बगल की आवाज़ सुनाई दे रही हो तो आप इसके लिए इग्नोर करें, आशा करता हूँ इसको इग्नोर कर लेंगे आप। गाड़ियों की शोरगुल आ रही होंगे आपको। देखिए दोस्तों सप्लाई हम देंगे इसको जंपर की सहायता से, बिल्कुल इसकी लाइनें हर जगह दिखती कौन सी लाइन किधर है, तो आप बिल्कुल अगर आपको नहीं पता फिर भी आप लाइन देख के जंपर मार सकते हो, ऐसी बात नहीं है। अगर अनजान बंदा होगा तो वो भी देख लेगा लाइन कहाँ से इसकी जा रही है, इसमें प्लस और माइनस, बाकी और कोई नहीं है। राइट साइड की माइनस होगी और लेफ्ट साइड की प्लस में होगी, बस इतना देख लें आप, बाकी जंपर कर सकते हैं आप बिल्कुल। दुकानदार भाई तो बिल्कुल कर लेंगे, अगर अनजान बंदा तो भी देख के इसकी लाइनें देख के, सभी लाइनें देखो बड़ी होगी, अब लाइनें बिल्कुल जंपर कर सकते हैं। तो हमने इसको जंपर कर लिया, अब इसको ज़रा चेक करते हैं कि हमारा कामयाब हुआ नहीं जैक। तो देखिए इसमें देखो बैटरी का कनेक्शन ये है, इसको हम जरा कनेक्ट करके एक बार लगाएंगे, देखें हुआ कि नहीं कामयाब है। देखिए दोस्तों कहीं प्रॉब्लम है, अब दोबारा लगा के देखते हैं दोस्तों। देखिए हमारा कामयाब हो गया, लाइट जल रही, लाइट सिग्नल पर जंपर कर लिए यहाँ से। तो ये हो गया कामयाब। कस्टमर को बोल देंगे भाई थोड़ा स्लो लगाना, झटका मार बना तो दोबारा उखड़ जाएगा, क्योंकि बोर्ड हल्के हैं, पर काम चल जाएगा। थोड़ा हमने कोशिश किया कि अच्छे से लगाएं, ज़्यादा टूटे, बाकी इसके बोर्ड हल्के ही होते हैं, तो उनको सारे कनेक्शन कर लेते हैं 1 बाय 1 और फिर इसको पैक करते हैं दोस्तों। इस टाइप के साथ बहुत सारी वीडियो हम लाते रहते हैं अपने चैनल पे। वीडियो दोस्तों अच्छी लगी, जानकारी अच्छी लगी, ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, लाइक शेयर ज़रूर करें, और भी नई नई जानकारी आपको लाते रहेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसको हम पैक कर लेते हैं। ब्लूटूथ की डिज़ाइन तो बड़ी प्यारी हमें लगी है, डिज़ाइन प्यारी बनाते, बोर्ड सही नहीं बनाते दोस्तों। ब्लूटूथ स्पीकर डिज़ाइन स्पीकर सही दे देंगे, पर जो मेन बोर्ड है वो बिल्कुल ही हल्का दे देंगे। स्पीकर की क्वालिटी भी ठीक देंगे, आवाज़ सही आती है, पर बोर्ड पे अगर कंपनियां काम करने लगे ब्लूटूथ तो ज़्यादा अच्छा होगा। पर जैक की स्थिति बहुत नाजुक ही होती है, मेरे सामने बहुत सारे ब्लूटूथ रिपेयर किए हैं, सब में इसी टाइप का बोर्ड मैंने देखा है। जैक की तो बहुत ही कमज़ोर है, तो इसको देखते किधर से लगता है, इसको लगाना भी बड़ा कभी तो मुश्किल हो जाता है। तो इसकी साइज़ है किधर उधर, देखिए उसका पुराना जैक टूटा हुआ था। तो इसको साइज़ को देख के हम पैक करते, इसका नक्का भी टूट गया है, तो हमें कन्फ्यूजन है किधर से हम पैक करें, बड़ी समस्या। तो दोस्तों इसको पैक करने में कुछ ब्लूटूथ ऐसे होते हैं कि खोलने बंद करने में कितना टाइम लग जाते हैं, रिपेयर करने में कुछ टाइम नहीं लगता, तो ऐसा होता है अक्सर। आप अगर एक्सपर्ट हैं तब भी आपको टाइम लग जाएगा, नए बंदे तो लग जाएगा, तो ऐसा नहीं है। तो इसको सही से पैक कर लेंगे।
कुछ ब्लूटूथ बिल्कुल आसानी से खुल जाते हैं, इसके हल्के से होते हैं। तो इसको हम पैक कर लेते हैं दोस्तों। पेज कस लेते हैं, इसमें एक दो पेज तो लगेंगे भी नहीं, इसके नक्के टूट गए, फिर भी देखते हैं लगा कोई लग जाते हैं, टच हो जाते हैं, अच्छी बात है, बोर्ड खुलेगा नहीं। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।